हाँ जी, की हाल आ सारे का। अज आप गल करनी है भी कैनेडा च होर भी कम घटिया, तो एक होर आप जो विशा वो टच करना भी 70,000 बंदा कैनेडा नू छड के जा रहा। वो किड़ा छड के जा रहा? जिहड़ा PR ते सिटीजन बंदा गा वो कैनेडा नू छड के जा रहा, यानी कि अपना जिहड़ा क्रीम आ वो कैनेडा नू छड के जा रही है। यानी वधिया वधिया बिजनेसमैन जां वड्डे वड्डे लोग जिन्हां ने कि इत्थे जॉबां क्रिएट करनियां सी, जिहदे करके ही इत्थे कम घटिया ते अपने बच्चों जॉबां नहीं मिल रही। यह भी एक बहुत वड्डा कारण। तो एक होर वड्डा कारण आ भी जिहड़े इन्होंने साल दे विच 2.5 लाख बंदा बुलाना सी उन्हूं वधा के 5 लाख करिया, ते उहदी मैनेजमेंट नहीं संभाल के हुई। मान लो भी उन्होंने मैनेज करना सी, उह नहीं इन्हां नूं पता किवें करना सी, पर बंदे बुलाउणे आ इह इन्हां नूं जरूर पता सी। ते उह बंदे इक्को ही थां ते आ के इकट्ठे होए, मान लो भी ब्रैम्पटन वर्गियां सिटियां, सरी वर्गियां सिटियां दे विच जदों आ के उह इकट्ठे होए तो उत्थे कम की हुई तोट। ज़्यादातर तो हुण ब्रैम्पटन आ जिहड़ी उह टारगेट आ, क्योंकि ब्रैम्पटन दे विच कम मिलना इन्ना आसान नहीं हैगा। उत्थे तुसीं हुण कोई भी इंटरव्यू सुणदे होवोगे जां बच्चों का कोई रिव्यू दिंदा, उस च तुसीं देखदे होवोगे बच्चे कह रहे सानूं कम नहीं मिल रहा। वो इस करके ही नहीं मिल रहा क्योंकि उत्थे ज़्यादा लोग इकट्ठे हो गए, तो जिहड़ी मेन 70,000 बंदा जिहड़ा क्रीम उत्थों गया उहदे बारे किसी ने नहीं दस्सिया अपने यूट्यूब ते भी ये बंदे गए आ। ਇਹ ਕਿਉਂ ਗਏ ਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਟੈਕਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧਿਆ, ਟੈਕਸ ਵਧਣ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਜ਼ਨਸ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਨਾ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜਿੰਨਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਡੀਕਲ ਸਹੂਲਤ ਵੀ ਉਹੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇੱਕ ਆਮ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਮੰਨ ਲਓ ਵੀ 8-8, 9-9 ਘੰਟੇ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਟ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਖਰਾਬ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਮੰਨ ਲਓ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਐਮਰਜੈਂਸੀ, ਜੇ ਮੰਨ ਲਓ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲੱਤ ਬਾਂਹ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਹੱਥ 'ਚ ਕੋਈ ਸੱਟ ਲੱਗ ਗਈ ਕੰਮ ਕਰਦੇ, ਉਹ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਹੁੰਦੀ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ 8-9 ਘੰਟੇ ਵੇਟ ਕਰਨੀ ਪਈ, ਤਾਂ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਪੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦਾ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਗਾ, ਹੈ ਨਾ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਸ ਸਮੇਂ ਬੰਦੇ ਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਕੀ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਬਣਦੇ ਆ ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਲੀਵ ਕਰਨ ਦੇ ਵੀ, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਹੋਰ ਇੱਥੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਵੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੱਲਿਆ ਹੋਇਆ, ਮੰਨ ਲਓ ਹਰੇਕ ਕੰਮ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੇਟਿੰਗ ਆ। ਮੰਨ ਲਓ ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਦਾ ਸਰਕਾਰੀ ਕੰਮ ਕਰਵਾਉਣਾ ਗਾ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੰਨੀ ਕੁ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੇਟਿੰਗ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇੰਨੇ ਕੁ ਲੈਵਲ ਦੀ ਵੇਟਿੰਗ ਹੈਗੀ ਆ। ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਦੀ ਕਮੀ ਆਈ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਇੰਨੇ ਬੰਦੇ ਬੁਲਾਏ ਆ, 2-2.5 ਲੱਖ ਬੁਲਾਉਣਾ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਧਾ ਕੇ 5 ਲੱਖ ਕਰਿਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਲੈਨ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਿਆ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਭੇਜਣਾ। ਹੁਣ ਮੰਨ ਲਓ ਵੀ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਕਮੀ ਕਿਹੜੀਆਂ ਜੋਬਾਂ ਦੀ ਆ? ਕਮੀ ਤਾਂ ਆਮ ਜੋਬਾਂ ਦੀ ਹੋਈ ਆ, ਸਕਿੱਲ ਵਰਕ ਤਾਂ ਉਵੇਂ ਖਾਲੀ ਪਿਆ ਗਾ। ਮੰਨ ਲਓ ਵੀ ਸਕਿੱਲ ਵਰਕ ਆ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੇ ਤਾਂ ਸਕਿੱਲ ਵਰਕਰ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਸਕਿੱਲ ਵਰਕ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਜਮ੍ਹਾਂ ਖਾਲੀ ਪਿਆ। ਮੰਨ ਲਓ ਵੀ ਕੋਈ ਮਕੈਨਿਕ ਜਮ੍ਹਾਂ ਖਾਲੀ ਪਏ ਨੇ, ਮਕੈਨਿਕਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਲੋੜ ਆ, ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਲੱਕੜ ਦਾ ਕੰਮ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਕੜ ਦਾ ਕੰਮ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੱਥੇ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਮ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋੜ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਲੱਕੜ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਘਰ ਵੀ ਲੱਕੜ ਦੇ, ਫਰਨੀਚਰ ਵੀ ਲੱਕੜ ਦਾ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੱਕੜ ਦੀਆਂ ਹੀ ਨੇ ਉਰੇ ਮੋਸਟਲੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ। ਅਤੇ ਹੋਰ ਹੇਅਰ ਸਟਾਈਲਿਸਟ ਜਾਣੀ ਵਾਲ ਕੱਟਣ ਵਾਲੇ ਜਾਂ ਵਾਲਾਂ ਦਾ ਵਧੀਆ ਕਲਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਇਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਲੋੜ ਆ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਜੋਬ ਆਮ ਹੀ ਲੱਗਦੀ ਹੋਊ, ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨਾਈ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਬੰਦੇ ਵੀ ਨਾਈ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਆ, ਪਰ ਕੰਮ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇਹ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਬਣਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਬਣਾਈ ਸੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਕੁੜੀ ਡਾਲਰ ਲੈ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਵਾਲ ਕਟਵਾਏ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਤੋਂ, ਅਤੇ ਉਹ $40 ਰਹਿ ਰਹੀ ਸੀ ਘੰਟੇ ਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹੋ ਰਹੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸਕਿੱਲ ਵਰਕਰ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਬੰਦੇ ਨੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ, ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਆਮ ਸਕਿੱਲਾਂ ਵਾਲੇ, ਇਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਨਾ ਕੰਮ ਮਿਲਦਾ। ਮੰਨ ਲਾ ਵੀ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਵੀ ਕੰਮ ਹੈਗਾ ਗਾ, ਪਰ ਸਕਿੱਲ ਵਰਕਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਆ, ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਸਕਿੱਲ ਆ ਜਾਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰਨ ਦੀ ਸਕਿੱਲ ਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਸਕਿੱਲ ਆ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਤਾਂ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬ ਆ। ਪਰ ਆਪਾਂ ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਕਿੱਲ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਕੋਈ? ਉਹ ਬੰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਆ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੰਦੇ ਆਉਣ ਕਰਕੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਗਾ? ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਵੀ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ PR ਵੀ ਇੰਨੀ ਈਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਹੋਈ। ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਵੀ ਪਲਾਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵੀ ਗਾਹਾਂ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਕਿੱਲ ਵਰਕਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਘੱਟ ਹੀ ਬੁਲਾਇਆ ਜਾਵੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਗਾਹਾਂ ਜਾ ਕੇ ਪਲਾਨ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੁਆਰਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਹੀ ਪਲਾਨ ਕਰਕੇ ਆਓ ਵੀ ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਆਈਏ। ਹੁਣ ਮੰਨ ਲਓ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਟਰੈਕਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ ਘਟਿਆ, ਹੁਣ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਦਾ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਟਰੈਕਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ ਕਿਵੇਂ ਘਟਿਆ ਹੈਗਾ? ਟਰੈਕਿੰਗ ਦਾ ਇੰਨੇ ਕੁ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋੜਾਂ ਦੇ ਘੱਟ ਰੇਟ ਮਿਲਣ ਲੱਗ ਗਏ ਕਿ ਕਈ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਟਰੱਕ ਖੜਾ ਲਏ ਵੀ ਘੱਟ ਰੇਟ 'ਤੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਵੀ ਟਰੱਕ ਖੜਾ ਚੰਗਾ
भी घट रेट पर काम नहीं करना। हुण तुसीं कई बंदे देखे होणे ट्रक ड्राइवर इंडिया भी गए हुए क्योंकि काम इत्थे घटिया हुआ बहुत ज़्यादा बंदे आ ना जिहड़े उह इंडिया गए हुए ट्रकां दा काम घटण करके। जदों ट्रकिंग दा काम घट जांदा उहदा मतलब एक तुसीं सीधा समझ लिओ भी प्रोडक्ट विकणे घट गए, बहुत ज़्यादा बिजनेस ते असर पिया भी बिजनेस इन्ने चल नहीं रहे क्योंकि जिहड़ी आवाजाई दे विच की आ ज़्यादातर बिजनेस दा समान ही जांदा हुंदा। मान लो कि फूड दा समान हो गया, कोई बिजनेस दा समान हो गया, कोई मशीनरी दा समान हो गया, कोई फैक्ट्रियां दे विच मशीनरी, यही ज़्यादातर समान ट्रकां दे विच जांदा हुंदा। जदों उहनां दा काम घटदा इत्थों सीधा संकेत की मिलदा कि कैनेडा दे विच बिजनेस भी थोड़े स्लो होए ने ते नौकरियां तो फिर आप ही स्लो होनी जो प्रोडक्ट नहीं बिकने। मान लो भी प्रोडक्ट ते ही जिहड़ी सारा सर्कल घूमदा गा, जो वो नहीं बिकदा तो सारे काम ही घट जांदे। वो काम इस करके हुण मान लो भी जे इनकम घटी आ तां ही प्रोडक्ट विकने घट होए ने, जे ओवरऑल सारे कैनेडा च लोगों की इनकम घटी आ तां ही इस करके ही वो प्रोडक्ट विकने घटे ने। हुण इनकम किवें घटी आ, हुण आपां इनकम घटी ते भी आ जांदे आ। इनकम घटी आ महंगाई दे कारण, आपां कहिंदे आ भी सारे देशां 'च महंगाई पई आ भी ये तां आम रौला ही आ ना, भी ये तां सारे पासे हो रहा गा भी महंगाई तां होनी ही होनी आ ना, भी ये तां सारे देशां दा रौला। पर ये जिहड़ा कैनेडा दे विच जिहड़ी महंगाई हुई आ बहुत ज़्यादा वड्डे पद्धर ते महंगाई वधी आ। मान लो भी कई कई चीज़ां तां दो दो चार चार पाँच पाँच डालर भी वधियां ने, दस दस डालर भी वधियां ने, जिहड़ियां कि सोच तो भी परे आ बंदे दी भी इन्नी भी महंगाई एकदम हो सकदी है ना। इस करके की प्रॉब्लम आई है बच्चों नूं, सॉरी ट्रकर, इस करके ट्रकिंग दा बिजनेस विच भी बहुत ज़्यादा वड्डी प्रॉब्लम आई है। हुण ट्रकिंग दा काम भी पहलां वर्गा नहीं रहा जिवें पहलां हुंदा सीगा। मान लो भी पहलां लोग वधिया वधिया ट्रकिंग ते विच ब्लॉग भी पाउंदे सी, तुसीं देखिआ होगा भी बहुत पैसे ने बहुत पैसे ने। अजकल वो ब्लॉगां दा भी बहुत घटिया होया गा काम क्योंकि ट्रकिंग च भी उन्ने पैसे नहीं रहे जिन्ने पैसे पहलां हुंदे सी। ते कैनेडा दे नाल नाल अमेरिका दी भी गल कर ली, अमेरिका दे विच भी ट्रकिंग दा काम घटिया। तुसीं ए भी जाके, मैं भी नहीं कोई गल भी जिहड़ी वीडियो च कहिंदा हुंदा बिना गल कोई सबूतां नूं नहीं कहिंदा हुंदा, तुसीं जाके ए भी सर्च कर सकदे हो भी कैनेडा च ट्रकिंग दा काम घटिया। उत्थे भी धरने लग रहे ने ट्रकरां द्वारा भी साडा उन्हां नूं कोई रेट नहीं मिल रहा है ना, जिहड़ा लोड़ां दा उन्हां दी भी बिजनेस च बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि उत्थे भी प्रोडक्ट दी सेल बहुत ज़्यादा घटी आ। इस करके अमेरिका भी ये अंडर आया महंगाई की मार दे। हुण आपां गल करदे हां भी जे तुसीं इत्थे आ चुके हो तां तुसीं की हल कर सकदे हो, जां तुसीं आउण वाले हो तां की हल आ इन्हां दा भी तुहानूं जॉब मिल जाए। सारों पहलां तां जे तुहाडे कोल स्किल आ जां तुसीं इंडिया तों माड़ी मुट्ठी स्किल सिख के आउणे जिवें हेयर ड्रैसर दी, जां तुसीं बाल कट्टण वाला बंदा तो तुसीं वधिया कट सकदे हो बालां नूं, तां तुसीं इत्थे काम ईजीली लभ सकदे हो किते भी जाके क्योंकि उत्थे इन्नी भीड़ नहीं हुई। सही है ना। ते जे थोनू कोई लक्कड़ दा काम आउंदा गा तां उत्थे भी इन्नी भीड़ नहीं हुई काम दी, भी उत्थे थोनू काम ईजीली मिल जूगा। ठीक आ, जे थोनू स्किल वर्क कोई भी मकैनिक हो तुसीं मकैनिक दे कोल जाके लग सकदे हो, उत्थे भी इन्नी काम नहीं कटिया। जे थोनू आउंदा माड़ा मोटा ते थोनू उन्हां ने रख लेना गा, ठीक है ना, उत्थे भी काम नहीं कटिया। जे तुसीं ट्रक मकैनिक हो उत्थे भी काम नहीं कटिया, उत्थे भी काम हैगा। ठीक आ, इस करके जे तुसीं कोई भी स्किल करदे हो तां तुहाडे लई कैनेडा 'च काम हैगा, पर जे थोड़े कोल कोई स्किल नहीं हैगी तां तुसीं सिंपल आम जॉबां करदे हो तां बहुत प्रॉब्लम आ सकदी है ते आ रही आ। हाँ जी, हुण मैं तुहानूं जल्दी जल्दी दसदा भी किहड़े किहड़े काम तुहानूं इत्थे मिल सकदे आ जां किहड़े किहड़े काम तुसीं इत्थे कर सकदे हो जिहदे नाल तुहाडे माड़े मोटे पैसे बनने शुरू हो जाण। सारे नालों पहलां तां कोई ना कोई लाइसेंस लैणा उरे तुहानूं जरूरी आ, जिवें मान लो भी तुसीं कोई सिक्योरिटी दा लाइसेंस लै लो, जां तुसीं आपदा कार दा लाइसेंस लै लो, या फिर कोई फोकलिफ्ट का लाइसेंस ले लो, उहदे नाल तुसीं इह होर बच्चों नालों गाह निकल जाओगे। जिवें मान लो भी थोनू पहल के आधार पर नौकरी मिल सकती है, सही है ना, तुसीं काम भी करोगे तो तुसीं पैसे भी बनाओगे। दूजा काम आ जिवें घाह कट्टना या क्लीनिंग का घर का, यह काम भी बहुत ज़्यादा चल रहा गा, ये भी बहुत ज़्यादा पैसे कम सुनने आम जहा लगता होगा थोड़ा भी, तो आम जहा काम आ, पर ये भी बहुत ज़्यादा पैसे बच्चे बना रहे ने, वो काम भी कर रहे हैं। रूफिंग का घर का घर की छत बदलनी पैंती है इतने थोड़े टाइम बाद, वो काम भी बहुत चलता गा। जे थोनू वो काम विच मिल जाता या काम थोनू पहले ही माड़ा मोटा तुसी थोनू पता किवें करना गा, तो तुसी उन्हां नाल कंटैक्ट करके भी ये काम कर सकते हो। ठीक है ना, घर की क्लीनिंग होगी, घर का जिवें डैक क्लीनिंग होगी, घर के ड्राइववे की क्लीनिंग होगी, ये काम बहुत ज़्यादा गया हजे भी बहुत ज़्यादा हैगा क्यों, पर यू लोग कर नहीं रहे क्योंकि ये थोड़ा
थोड़ा जिहा स्किल आ, बड़ा स्किल वर्क नहीं हैगा ये, पर थोड़ा जिहा इह च स्किल वरतनी पै सकदी है। होर तुहानूं जिवें कार दी डिटेलिंग, ठीक है नी, कार डिटेलिंग मान लो कार नूं धोणा अंदरों ते बाहरों, ये काम भी बहुत ज़्यादा इत्थे हैगा गा, इहदे च भी तुसीं बहुत ज़्यादा पैसे बना सकदे हो। कई बंदे ने आपदा बिजनेस, जानी नवें बंदियां ने भी, जिहड़े नवें बच्चे आए उन्होंने आपदा बिजनेस आप ही शुरू कर लिया। कई बार जिन्हां नूं काम नहीं मिलिया उन्होंने की किया, आप ही थोड़ा मोटा समान खरीदया, नैट तो देख के सारा कुछ सीख लिया, उदू बाद कार डिटेलिंग शुरू करती, तो आपकी फेसबुक ऐड पाई, फेसबुक जिम्मे मार्केट प्लेस से ऐड पा के उदू बाद खजीजी ऐड, एक खजीजी ऐड आ वो अपनी ऐड पाई तो आपका काम शुरू करता। दिन के दो 300 डॉलर बना रहे ने। कई बंदे तो यह जे भी ने जिन्होंने ये काम चलाया आपका, तो आपका वधिया वह बंद ने पैसे कमाए तो कॉम्पीटिशन चो बाहर निकल गए। होर जिमें मैं थोड़ा कार जिम्मे माड़ी मोटी थोड़ा कार की सर्विस भी करनी आँदी आ, जिमें ऑयल चेंज करना, फिल्टर चेंज करना, कार का माड़ा मोटा अंदर जोड़े छोटे मोटे फिल्टर उन्होंने चेंज करना थोड़ा आँदा गा, वो भी तुम ईजीली 50 to 80 डॉलर एक कार दे ले सकते हो सर्विस करन दे। ते ए जिवें थोनू मेरी वीडियो वधिया लगी तो जरूर इनू करो लाइक, ते चंगा ही, सत श्री अकाल।